हेलो दोस्तों, राधे कृष्णा। कैसे हैं आप लोग सब? मैं आशा करता हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे। दोस्त, इस समय आप मुझे देख सकते हैं, एक आश्रम पर मैं है और ये आश्रम किसी परिचय का मोहताज नहीं है। उसकी एक अपनी अलग ऐतिहासिक पहचान रही है। ये संत चमन ऋषि का आश्रम है और यहाँ पर देख सकते हैं मेरे दोस्त खड़े हैं जो आज ही मेरे दोस्त बने हैं। मंदिर पर भक्त हैं, देख सकते हैं। और दोस्त, ये तो मैं छोटा वीडियो बना रहा हूँ, एक रील्स में बना रहा हूँ और एक अगला वीडियो होगा जो आप देखेंगे, वो एक लॉन्ग वीडियो होगा। उसमें मैं पूरा मंदिर का सीन आपको दिखाऊंगा और यहाँ एक सरोवर है, वो सरोवर आपको दिखाएंगे। तो ऐसे में आप नज़रें जमा के रखिए और हमारा अगला वीडियो देखते रहिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत माँ। बहुत बहुत धन्यवाद।